हेलो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हम मुसलमानों को इस पे बात नहीं करना चाहिए? दहेज उत्पीड़न पे, दहेज की मांग पे, तीन तलाक पे तो बड़े मुसलमान चिल्ला रहे थे कि ये हमारे इस्लाम की बात है, ये हमारे कुरान की बात है, कुरान में जो जिक्र है वो किया जाएगा। क्या कुरान में इसका जिक्र नहीं है कि दहेज के उत्पीड़न को लेके कुछ बात किया जाए? हम मुसलमान बात करें इस पे? कब तक ये दहेज की पीढ़ियाँ चलती रहेंगी? इस पे क्यों नहीं कोई कानून बनता है? दहेज को लेकर आए न आए दिन कोई न कोई मामला आता है, कोई सुसाइड केस आता है। अब आयशा ने कैसा किया, हंसते मुस्कुराते हुए चली गई वो। क्या उसको इसका हक मिल पाएगा? क्या हमारे मुसलमानों को इस पे बात करनी चाहिए, सोचना चाहिए इस पे और विचार करना चाहिए, और इस पे भी कोई कानून बनाना चाहिए। अगर कानून नहीं बना सकते तो मुसलमान कमेटी ही कुछ बना सकती है इस पे। कब तक ये दहेज का मामला चलता रहेगा? कब तक लड़कियां सुसाइड करती रहेंगी? कब तक ऐसे मुसलमान खुलेआम घूमते रहेंगे? क्या इन मुसलमानों को फांसियां नहीं होना चाहिए? क्या इन मुसलमानों को जेल नहीं होना चाहिए? अगर अभी भी मुसलमान आगे नहीं आए तो क्या करेंगे? जब रास्ते से मुसलमान निकलता है, अगर कोई पत्थर आ जाता है तो उसको हटा दिया करते थे, लेकिन आज का मुसलमान उस पत्थर को देख के इग्नोर करता है, और अगर वो पत्थर साइड में पड़ा है तो वो पत्थर बीच में डाल देता है, दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है। लेकिन उसको ये नहीं पता है कि अगर हम उसके लिए गड्ढा खोद रहे हैं तो हमारे लिए भी गड्ढा खुदेगा। तो इस बात पे चर्चा करनी चाहिए मुसलमानों को, और आगे निकल कर आना चाहिए, और ये सब दहेज वाली मांगों को बंद करना चाहिए, कैंसिल करना चाहिए। इस पे एक ठोस कमेटी बने और इस पे बात हो, इस पे चर्चा हो, ना कि तीन तलाक पे। तीन तलाक पे बात की, कुछ हल नहीं निकला, लेकिन इस पर कोई ना कोई, मुझे उम्मीद है कि इस पे कोई ना कोई कमेटी रूल्स बनाएगी और मुसलमानों को इसका हक दिलाएगी। मास्सलामा, धन्यवाद आप सबका।